तो क्या गाइस आपके भी इंस्टाग्राम के रील्स की वीडियो में आवाज़ नहीं आ रही? अगर आप इंस्टाग्राम में रील्स वीडियो देखते हो और वहाँ पे कई वीडियो में आवाज़ आती है, कई वीडियो में नहीं आती आवाज़, तो फ्रेंड्स कई वीडियो में आवाज़ आ जाती है और कई वीडियो में नहीं आती। तो ये प्रॉब्लम बहुत सारी इंस्टाग्राम पे आ रही है। और फ्रेंड्स आप अगर किसी और का साउंड अपनी रील्स की वीडियो में यूज़ करते हो तो फ्रेंड्स वहाँ पे क्या होता है, आपकी वीडियो नहीं चलती या फिर आपका साउंड नहीं चलता। तो फ्रेंड्स ये सारी प्रॉब्लम इंस्टाग्राम के यूज़र के साथ आ रही बहुत ज़्यादा। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं 6 ट्रिक लेके आया हूँ आपके लिए, जिसे आप अप्लाई करने के बाद इसे आप बड़े आराम से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए और चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले पहुंचे आप तक। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पे, वही मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस बताता हूँ। तो वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करना, मैं बता रहा हूँ तभी आपको समझ लगेगा। ठीक है गाइस, तो चलिए चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पर। तो आई होप फ्रेंड्स आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होंगी और अगर वीडियो हमारी पसंद आती है तो हम आ चुके हैं फ़ोन की स्क्रीन पर। तो पहली ट्रिक हमारी ये रहेगी फ्रेंड्स, आपने सबसे पहले क्या करना है, प्ले स्टोर को ओपन करना। ठीक है गाइस, प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ आपने सर्च करना है इंस्टाग्राम। ठीक है, तो यहाँ देख लेना आपका इंस्टाग्राम अपडेट है या नहीं है, तो अपडेट कर लें। उसके बाद जाकर देखें अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। अगर नहीं हुई तो फ्रेंड्स मैं आपको दूसरी ट्रिक बताता हूँ। ठीक है, हम बाहर आ जाते हैं। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स इंस्टाग्राम को ओपन करना है। ठीक है, इंस्टाग्राम को ओपन करने का फ्रेंड्स आपने प्रोफाइल वाले सेक्शन में चले जाना है। ठीक है, प्रोफाइल वाले सेक्शन में जाने के बाद फ्रेंड्स 3 डॉट पे क्लिक करना है आपने, फिर सेटिंग में चले जाना है। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स आपने क्या करना है, अकाउंट वाले सेक्शन में चले जाना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे ऐसा इंटरफेस आएगा आपके पास। ठीक है गाइस, तो उसके बाद ब्राउज़र सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा फ्रेंड्स, इस पर क्लिक करना है आपने। ठीक है, तो फ्रेंड्स इसके बाद ऐसा इंटरफेस आएगा आपके पास। ठीक है, तो आपने क्या करना है, इसे आपने क्लियर कर देना यहाँ से, ये ब्राउजिंग डाटा क्लियर। ठीक है, तो यहाँ पे आपने क्लिक करके इसे क्लियर कर देना। ठीक है, तो इसके बाद आप जाकर देखना आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी या नहीं हुई है। अगर नहीं हुई तो फ्रेंड्स मैं आपको अब तीसरी ट्रिक बताता हूँ। ठीक है, तो हम दोबारा से बाहर आ जाते हैं। ठीक है, तो हम बाहर आ चुके हैं। ठीक है, उसके बाद फिर से आपने प्ले स्टोर में चले जाना है। ठीक है, प्ले स्टोर में जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ आपने फिर से इंस्टाग्राम को सर्च करना है। ठीक है, सर्च करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ आपने इसके ऐप वाले से नीचे आपने क्लिक करना है इसके। ठीक है, तो गाइस ये देखिए इसका सारा डिटेल खुल गया। ठीक है, तो आपने क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ज्वाइन द बीटा। ठीक है गाइस, डेवलपर कॉन्टैक्ट, तो यहाँ पे आपको ज्वाइन बीटा मिल जाता है, तो इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो इसे आप यहाँ पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, इसे ज्वाइन करने के बाद फ्रेंड्स आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो ही जाएगी। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ इसमें आपको थोड़े बहुत बग्स और थोड़ी बहुत हैंग का प्रॉब्लम देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। ठीक है गाइस, तो आप अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो कर सकते हो। ठीक है, इसके बाद तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो ही जाएगी। ठीक है, तो अगर इसके बाद भी अगर नहीं होता आपका प्रॉब्लम सॉल्व, तो फ्रेंड्स मैं आपको चौथी ट्रिक बताता हूँ। ठीक है गाइस, तो हम बाहर आ जाते हैं। ठीक है, उसके बाद क्या करना है आपने, चौथी ट्रिक में फ़ोन के सेटिंग में चले जाना है। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स सेटिंग में अपने ऐप मैनेजर में तो आप देख लेना आपकी सेटिंग कैसी है। ठीक है, तो मैं चला जाता हूँ ऐप। तो ये गाइस मैं आ गया हूँ अपने, यहाँ पे सारे ऐप है। तो यहाँ पे हम इंस्टाग्राम को ढूंढ लेते हैं। इंस्टाग्राम हमारा कहाँ पे, तो ऊपर आप सर्च भी कर सकते हैं। तो गाइस ये रहा हमारा इंस्टाग्राम। तो इसमें क्या करना है फ्रेंड्स, परमिशन वाले सेक्शन में चले जाना। ठीक है, तो यहाँ पे जितने भी आपके ऑफ़ हैं उन्हें आप ऑन कर लीजिए। अगर ऑफ़ हैं तभी आपका वो प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। और इसे आप ऑन कर लें, उसके बाद जाकर देखें इंस्टाग्राम में अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है तो ठीक है। अगर नहीं हुई तो फ्रेंड्स मैं आपको अब 5वीं ट्रिक बताता हूँ। ठीक है, इसके बाद हम बाहर आते हैं। बाहर आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको स्टोरेज मिलेगा। स्टोरेज में जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप क्लियर डाटा कर देना है इसका, और क्लियर कैच भी कर देना। ठीक है, दोनों करने के बाद फ्रेंड्स आप दोबारा अपने
इंस्टाग्राम में जाना है। पहले तो आपने उसका पासवर्ड वगैरह देख लेना है, ठीक है, लिख के रख लेना अपने पास, ठीक है, या फ़ोटो को स्क्रीनशॉट ले लेना अपने इंस्टाग्राम पासवर्ड का, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर डाटा क्लियर करें, नहीं तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है गाइज। तो उसके बाद डाटा क्लियर करने के बाद आप इंस्टाग्राम में जाना और लॉगिन कर लेना दोबारा, ठीक है। उसके बाद आप देख लेना आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं हुई। अगर नहीं हुई फ्रेंड्स तो मैं आपको अब 6 ट्रिक बताता हूँ। तो हम बाहर आ जाते हैं, ठीक है गाइस। तो उसके बाद फ्रेंड्स बाहर आ चुके हैं हम। उसके बाद आपने फिर से इंस्टाग्राम को ओपन करना है, ठीक है गाइस। तो हमारा इंस्टाग्राम ओपन हो रहा है, ठीक है। तो उसके बाद फिर से हम प्रोफाइल वाले सेक्शन में चले जाते हैं, ठीक है गाइस। तो उसके बाद आपने 3 डॉट पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ आपको हेल्प का सेक्शन मिलेगा, ठीक है गाइस। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, ठीक है। तो आपने क्या करना है फ्रेंड्स, रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पे क्लिक करना है, ठीक है गाइस। फिर से आपको नीचे रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पे क्लिक करना दोबारा, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको जो भी प्रॉब्लम है, ठीक है, अभी जो हमको इंस्टाग्राम में रील्स साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, तो यहाँ पे हम उसे अच्छे तरीके से हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बाहर आके, ये देखिए। तो हम आगे समझ लीजिए, इसमें समझ लीजिए, मैं आपको करके दिखाता हूँ। समझ लीजिए इसमें हमको आवाज़ नहीं आ रही, ठीक है। तो इसका हमने स्क्रीनशॉट ले लेना है। ये देखिए गाइस, यहाँ पर फ़ोटो वाला सेक्शन नीचे दिख रहा है हमको, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। तो गाइस वाला स्क्रीनशॉट यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे आपने अपनी प्रॉब्लम लिखनी है, ठीक है, जो आपकी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है, ठीक है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद 24 घंटे वेट कर लेना आप, ठीक है, या 48 घंटे वेट कर लेना, ठीक है। तो उसके बाद आपकी प्रॉब्लम 100% ठीक हो जाएगी, सॉल्व हो जाएगी फ्रेंड्स, ठीक है गाइस। अगर उसके बाद भी नहीं हो तो थोड़े दिन वेट कर लेना आप, ठीक है। तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो ही जाएगी फ्रेंड्स, ठीक है गाइस। तो आई होप आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए।